Hi friends, how are you? Are you okay and enjoying all the topics? So today I have decided to write some common Hindi sentences and I will translate them in English so that you may also use them in English and thus improve your English and become a proficient learner of this language. So today, I have decided to enrich your vocabulary. As you know, I have a P in my bonnet for English language. And this language is running in my veins with my blood. And the more I come before you, the more I become confident. My confidence is increasing day by day, rapidly. So, keep enjoying this topic. And if you study this topic, enjoy with full of enjoyment, then no one can stop you from prospering in your life. So today I have written some common Hindi sentences with English meanings. Now I will write their meanings in English, so you should also try to follow in my footsteps and learn those sentences, words, and try to use them in your daily life. So, first of all, उल्टे बांस बरेली को, मतलब कहने का ये है, if a place is replaced with something and if we keep pouring on something which is already full there, then this will be called उल्टे बांस बरेली को. मतलब बरेली एक ऐसी जगह है जहां बांस बनता है और वहां पर अगर हम बांस लेकर जाएं तो उसका कोई औचित्य नहीं रहता. तो इसका इंग्लिश में कैसे होगा, टू कैरी कोल्स टू न्यूकासल. नाउ नेक्स्ट इज ईंट का जवाब पत्थर से देना, टू पे समबडी बैक इन हिज ओन कॉइन. नेक्स्ट इज गड़े मुर्दे उखाड़ना, टू रैक अप डेड इश्यूज, दैट इज कॉल्ड गड़े मुर्दे उखाड़ना. ईद का चांद होना, योर विजिट्स आर फ्यू एंड फार बिटवीन. दिस इज द मीनिंग. तू मैं करना, टू इंडल्ज in a petty squabble. Let's not indulge in petty squabble. That will be the meaning. Dar dar ki thokre khana, to go from pillar to post. Ghuma phira kar baat karna, to beat about the bush. That is called घुमा फिरा कर बात करना. Next is भैंस के आगे बीन बजाना, to cast pearls before a swine. Next अपनी डपली अपना अपना राग, to blow on trumpet, to blow on trumpet. Now next is ख्याली पुलाव बनाना, टू बिल्ड कासल इन दी एयर. घर का बेदी लंका ढाए, अ ट्रेटर इज द वर्स्ट एनिमी. ना नॉर्मल मन टेल होगा ना राधा नाचेगी, वेन sky falls I will catch larks. Next एक दूसरे पर तलवार खींचना, एक दूसरे को देखते ही तलवार निकालना, to be at daggers drawn. जिस तन लगी सौ तन लग जानी, only
The wearer knows where the shoe pinches. मेमने की खाल में भेड़िया, वुल्फ इन शीप्स क्लोथिंग। नेक्स्ट, लातों के भूत बातों से नहीं मानते। स्पेयर द रॉड एंड स्पॉइल द चाइल्ड। जल भून जाना, टू बी कट टू द क्विक। पूत के पग पाले में दिख जाते हैं, कमिंग इवेंट्स कास्ट देयर शैडो बिफोर। सो फ्रेंड्स, आई हैव written their English meanings and I expect that you will also use them in your daily language, and in that way your English language will be very declared very prosper. And if you keep learning new things every day regarding this language, then you will certainly find yourself on the crest of a wave and you will be euphoric and no one can stop you from thriving by leaps and bounds in your life, because nothing succeeds like success. Our failure seldom stops us. What stops us is fear of failure, and our actions may not always bring us happiness, but there is no happiness without action. So we will have to be laborious and industrious in our life, and unless we are laborious and industrious in our life, we will not get immense success. And in this way, now if you want to say someone that mere saath tu tu main mat karo, then how will you say? Don't indulge in petty squabble with me. So in that way you can easily, this is a phrase. Complete, these are the fixed sentences. So if you use these sentences quickly and at once, then your English will be certainly declared a refined language. Ulte baas bareli ko to carry cost Newcastle, heat ka jawab patthar se dena. To pay buddy somebody back in his own coin. Kisi ko usi ke jawab tarah se jawab dena. Gade murda ukhaadna. To rack up bad issues. Gade murda ukhaadna. Instead of racking up bad issues, लेट्स बेरी दी हैचिट। बेरी दी हैचिट भी एक मुहावरा है। बेरी दी हैचिट का मतलब होता है कि दुश्मनी को भूल जाना, ईद का चांद होना। किसी को अगर हम कहेंगे तुम तो ईद का चांद हो गए, कैसे कहेंगे? योर विजिट्स आर फ्यू एंड फार बिटवीन। नेक्स्ट, दर दर की ठोकरे खाना। टू गो फ्रॉम पिलर टू पोस्ट, ही इज गोइंग फ्रॉम पिलर टू पोस्ट, वह दर दर की ठोकरे खा रहा है। घुमा फिरा कर बात करना। इफ अ पर्सन इंस्टेड ऑफ talking about a particular thing, if he starts beguiling us by saying something else, then that will be declared to beat about the bush. इसको एक और तरीके से भी कह सकते हैं, to say, to tell cock and bull story, मतलब मनगढ़ंत बात को कहने को, ये इस तरह भी इंग्लिश में कहते हैं, to tell cock and bull story. Next is भैंस के आगे बीन बजाना। to cast pearls before a swine, it is no use casting pearls before a swine. It means if a person is not worthy of something, then we should not waste our time in telling him what he should have, which he does not have and he has no capacity to do that. Now next is apni dhapli apna raag. A person who keep praising himself, self praise is no recommendation, as you know. If he keeps praising himself, then that will be called to blow own trumpet. He blows his own trumpet every time. So kheli pula banana, to build castles in the air. Kheli pula banana matlab kile
हवाई किले बनाना, ख्याली पुलाव बनाना, मतलब कि इफ अ पर्सन कीप सेइंग दैट ही विल डू समथिंग एंड विच इज बियॉन्ड हिज रेंज एंड रीच, देन दैट विल बी डिक्लेयर दैट ही इज बिल्डिंग कैसल्स इन दी एयर और इन दी स्पेन. यू मे ऑल्सो सी घर का भेदी लंका डाई, अ ट्रेटर इज द वर्स्ट एनिमी. के अगर शत्रु, अगर हमारा कोई गद्दार है वो सबसे बड़ा हमारे लिए शत्रु है, बिकॉज ही विल डिस्क्लोज द सीक्रेट्स ऑफ आवर लाइफ. ना नॉर्मल मन थे लोगों ना ना राधा ना सीखी, मतलब दिस इज एब्सोल्युटली इम्पॉसिबल सिचुएशन. व्हेन वी टॉक ऑफ एब्सोल्युटली इम्पॉसिबल सिचुएशन देन वी यूज दिस इडियम. इट मीन्स व्हेन स्काई फॉल्स आई विल कैच लार्क्स, मतलब जब आसमान गिरेगा तो मैं चिड़ियों को पकड़ूंगा. तो दिस इज वर्चुअली इम्पॉसिबल, द स्काई विल नेवर फॉल ऑन अस एंड इन दैट वे देर इज नो पॉसिबिलिटी ऑफ कैचिंग लार्क्स. नाउ एक दूसरे पर तलवार खींचना, टू बी एट डैगर्स ड्रॉन विद ईच अदर, इट मीन्स इंडिया एंड पाकिस्तान आर एट डैगर्स ड्रॉन विद ईच अदर, मतलब एक दूसरे को देखते ही तलवार खींच लेते हैं. और जिस तन लागी सौ तन जानी, मतलब कहने का यह है कि पीड़ा के बारे में सिर्फ वही व्यक्ति बता सकता है अच्छी तरह से जिसको ये कोई पीड़ा होती है. ओनली द वियरर नोज वेयर द शू पिंचेस, के जूता पहनने वाला है वही हमको बता सकेगा कि जूता उसके कहाँ चुभ रहा है. नेक्स्ट इज मेमने की खाल में भेड़िया, अ वुल्फ इन शीप्स क्लोदिंग, ही इज अ वुल्फ इन शीप्स क्लोदिंग. भेड़िए की मेमने की खाल में वो क्या है, भेड़िया है. नेक्स्ट इज लातों के भूत बातों से नहीं मानते, स्पेयर द रॉड एंड स्पॉइल द चाइल्ड, एंड जल भून जाना, कट टू द टू बी कट टू द क्विक. क्विक इज द सॉफ्ट फ्लैश बिहाइंड अवर नेल्स, द सॉफ्ट फ्लैश बिहाइंड अवर नेल्स इज कॉल्ड क्विक. नाउ व्हेन वी ट्राई टू कट अवर नेल्स विद ए नेल कटर, एंड इफ वी इनएडवर्टेंटली कट द मोर डीपर पार्ट ऑफ अवर नेल देन इट स्टार्ट्स बर्निंग एंड वी फील अनबेरेबल पेन. सो इट मीन्स दैट इज क्विक, द पार्ट द सॉफ्ट पार्ट फ्लैश बिकम्स वेरी सेंसिटिव. सो इन दैट वे दिस इडियम इज सेड. सो इट मीन्स टू से इफ वी आर टॉकिंग टू अ पर्सन एंड इफ वी आर जोकिंग विद हिम एंड इफ वाई जोकिंग विद हिम इफ वी टेल हिम समथिंग विच पेन हिम देन ही सडनली बिकम्स वायलेंट एंड स्टार्ट रिब्यूकिंग अस. सो इन दैट वे कट टू द क्विक. नाउ जल बुन जाना, पूत के पग पालने में दिख जाते हैं. इफ अ पर्सन इज ए चाइल्ड प्रोडिजी देन हिज टैलेंट विल बी कैन बी सीन इजीली बाय अस. सो इन द वे ए सचिन तेंदुलकर वाज ए चाइल्ड प्रोडिजी, ही कैरीड एन ओल्ड हेड ओवर यंग शोल्डर्स एंड एट द मेयर एज ऑफ 15 ही शोड हिज इमेंस टैलेंट एंड शोन लाइक ए ब्राइट स्टार इन द स्काई. सो एट दैट टाइम ऑल्सो इवन सुनील गावस्कर हैड सीन सचिन तेंदुलकर बिफोर द लेटर हैड एंटर्ड इंटरनेशनल अरीना. दैट वेन सुनील गावस्कर सो हिम इन ए रणजी मैच देन ही क्विकली केम टू द कंक्लूजन, जम्प टू द कंक्लूजन दैट दिस चाइल्ड इज ए चाइल्ड प्रोडिजी एंड ही विल सर्टनली थ्राइव बाय लीप्स एंड बाउंड्स इन हिज लाइफ. सो these are the idiomatic sentences and I am sure you will certainly use them in your life. So goodbye, God bless you, may Saint Patrick shower his choicest blessings upon you. Thank you.